हेलो गाइस, जय श्री राम। आपण मैंने मोर फास्ट ब्लॉग को अनेक अनेक स्वागत। जेहेतु आज संडे मो ऑफिस ऑफ अच्छी तो तेणु मुझे सका उठला छात उपरक चली जाइली खरार बसापी। यहाँ हूँ आम मॉर्निंग व्यू। देखो केते सुंदर देखा जाता है। ता सहित शीत दिन ठंडा ठंडा पवन बापरे। यहाँ आम किचेन गार्डन जो कि अनेक गछ सब लगी छोट छोट गछ जमी आलू गछ यहाँ तापरे फूल गछ जोटा कि मो भौणी लगे या भर किसी गचर ना भी मत भलसे जना ना। तापर यहाँ हूँ आमर शाग गछ देखो छोट छोट शाग भी होपर शीतर टे बुली सारापर छात उपरे तापर मु गाधेवाई तौक पलि आसती। तापर गाधे सारापर रेडी हो जाए पुणी छात उपरक जाकि मुंड सुखई सारापर देखो यहाँ हूँ मदरंगा शाग जोटा मोर बहुत फेवरेट भाजिक आनिक पखाड़ खायापी बस पड़ू। जदि आप भिडियोटा भल लगी लाइक सब्सक्राइब कर जमा भूलें रही।